कभी हमारे शरीर के अंदर बुखार, सर्दी, खांसी, एसिडिटी इतनी हो जाती है कि हम कंट्रोल नहीं कर पाते और शीघ्र अतिशीघ्र किसी न किसी प्रकार की गोली, सिरप का प्रयोग करते हैं या डॉक्टर की सुपरविजन में हम अपना इलाज कराते हैं। इसके साथ साथ डॉक्टर की देख रेख में अपना इलाज कराना तो अत्यंत आवश्यक है, मगर हो सके तो अपने आयुर्वेद के फार्मूले जो और वो चीजें जो हमको घर पर अवेलेबल होती हैं या आसानी से मिल जाती हैं, हमारी जड़ी बूटियां, मसाले, उनका प्रयोग करके भी हम अपने बुखार को शीघ्र अतिशीघ्र या कंट्रोल में ला सकते हैं। उसके लिए कुछ चीजें हैं जो मैं अभी इस वीडियो के माध्यम से आपको बता रहा हूँ। गिलोय होती है, गिलोय के 2 पत्ते, एक बड़ी इलायची, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का और 10 पत्ते तुलसी के, इन सब को अच्छी तरह से धो के 1 गिलास पानी में को धीमी आंच में पकाना शुरू करें। जब आधा पानी रह जाए तो इनको छान के एक अलग गिलास में रख लें और हर 2 घंटे के बाद उसमें 2-4 चम्मच बड़े जो होते हैं उनको पीते रहें। दिन में उस पानी को खत्म कर दें पी के। आप अगर 3 दिन ऐसा करेंगे तो अपने शरीर में से जो टॉक्सिन्स हैं वो बाहर निकल जाएंगे और शरीर स्वस्थ हो जाएगा। ये एक हमारे आयुर्वेद के अंदर ये एक बड़ा अच्छा फार्मूला है जो हमको ठीक करता है। अब आप कहेंगे गिलोय का पत्ता कहाँ मिलेगा? अगर गिलोय का पत्ता नहीं मिलेगा तो गिलोय की बाजार में कई देसी कंपनियां आयुर्वेद दवाइयां जो बनाते हैं उनकी गोलियां मिल जाएंगी, उनका लिक्विड मिल जाएगा। आप उसको भी इसके बदले में प्रयोग कर सकते हैं। बाकी चीज़ों को उबाल लें और बाद में इन लिक्विड को उसके अंदर 2 बड़ी चम्मच मिला के अपना अर्क बना लें और उसको पीते रहें। इससे हमारे रोग से मुक्ति मिलेगी, सर्दी खांसी से हमको राहत मिलेगी, यहाँ तक कि एसिडिटी जो बहुत बड़ी है उससे भी आराम मिलेगा। मैं आशा करता हूँ स्वस्थ रहने के लिए छोटी छोटी चीज़ों को भी अपनी बीमारी में घरेलू उपयोग करते रहें, जिससे कि हम परमानेंटली स्वस्थ रहें, खुश रहें और अपने काम में ऊर्जा के साथ अपने कार्यशैली